हेलो फ्रेंड्स, यदि आपका माइक्रोवेव ओवन ख़राब हो गया हो तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जो एक लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। उसके बाद आप बड़े आसानी से समझ जाओगे कि आपके माइक्रोवेव ओवन में कौन सा पार्ट ख़राब हुआ है, क्योंकि उस वीडियो में माइक्रोवेव ओवन के हर एक पार्ट्स को चेक करके बताया गया है। जैसे मैग्नेट्रोन लगा हुआ रहता है, लैंप लगा हुआ रहता है, इसमें कूलिंग फैन लगा हुआ रहता है, 3 स्विच रहता है, इसमें सेंसर लगा हुआ रहता है, और फिर यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर है, माइक्रोवेव ट्रांसफार्मर, कैपेसिटर और डायोड। ये सारा चीज़ को हम चेक करके बताएं। इसे हम कैसे चेक कर सकते हैं ये सही है या फिर नहीं है, ये वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है।